राम राम भाई लोग, स्वागत है आप सभी का हमारे एक और न्यू ब्रांड न्यू धमाकेदार वीडियो के अंदर। तो भाई लोग, आज की इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा खतरनाक कंपैरिजन। तो वो कंपैरिजन होने वाला है हमारे बुलडोजर ट्रैक्टर और सुखचैन भाई के जॉन डियर ट्रैक्टर के बीच में। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई लोग, सबसे पहले बात करें टर्बो की, तो सुखचैन भाई के ट्रैक्टर में लगी हुई है 61 नंबर टर्बो। और बात करें सुखचैन भाई के जॉन डियर की, तो उसमें भी 61 नंबर टर्बो लगी हुई है। और भाई लोग, दोनों ही ट्रैक्टर में पिछले टायर पड़े हुए हैं। बुलडोजर में 710 नंबर, जॉन डियर में पड़े हुए हैं 600 नंबर टायर। तो इस टायरों के मामले में बुलडोजर आगे है। और भाई लोग, अगले टायरों की अगर बात करें तो भाई लोग, अगर दोनों ट्रैक्टर की टोचन हुई तो कौन जीतेगा, कमेंट में लिखकर बता देना।